भाई फोन देना एक बार। वो चल गया। जय गौ माता की। जो बिटानिया चौक में सरदार जी की फैक्ट्री है ना जी, कोई दिक्कत नहीं। आज उसमें मीट पकड़ लिया गया है। ये गाड़ी वहीं से भागी है। पिछली खबर पे हम कुछ कार्रवाई नहीं कर पाए। बहुत शाणे हैं ये लोग। HR 58U3860। ये भाई हेल्पर 2 बार जान से मारने की कोशिश की गई। और ये ड्राइवर। भाई भागने मत देना इनको पुलिस। सभी भाई वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेयर कर दे। वीडियो बना भाई। मेरा नंबर लिख। मेरे फोन में बैटरी कम है। जय गौ माता की। ये मीट, गाय के मीट की गाड़ी है। दिल्ली गीता कॉलोनी फ्लाईओवर पे ज्यादा से ज्यादा सभी को भटका जाए। वीडियो को शेयर करे। ये देखिए मीट की गाड़ी पकड़ी है। गाय की मीट। दोस्तों वीडियो को शेयर कर दे। दिल्ली को रक्षा दल तक पहुंचाए। बजरंग दल तक RSS तक मीट की गाड़ी पकड़ ली गई है। पूरी रात का बैठा था इनके चक्करों में। अब मीट की गाड़ी पकड़ ली है। अब जनता और मेरे भाइयों के हाथ में फैसला है। कानून अपना काम नहीं कर रहा। तीसरी बार पकड़ के छोड़ रहे हैं इनको। वीडियो को शेयर करें। इन भाइयों ने हमारी मदद करती, वरना ये तो कहाँ पकड़ में थे। मेरी बाइक रास्ते में पड़ी हुई है। साइड मारने की कोशिश की इन्होंने। हम सही तो कुछ भी ना होगा। मालिक बैठा सही होता तो तू भागता नहीं अकेले आदमी से। बदमाश नहीं, गुंडा नहीं, पुलिस नहीं। अकेले आदमी से क्यों भागा? पुलिस से क्यों भागा रे? पूरी दुनिया पूरा चारों वो बैठा, कुछ भी ना होगा। मुझे पता है तुम्हारी पावर इतनी है। मुझे पता है। तुम हमसे कह देना भाई पब्लिक को इकट्ठा करो। हाँ जी पीछे आ रही मैसेज आया होगा उसको। आ रही है। लाइव चल रहा है इसमें तो बंद नहीं कर सकता। ये गाय की मीट की गाड़ी पकड़ रखी है गीता कॉलोनी फ्लाईओवर पे। प्लीज मेरी मदद करो। लोगों को भेजो, सभी संगठनों को यहाँ भेजो। इसमें गाय का मीट कटा हुआ है। फैक्ट्री से भागी है। सुन, ऊपर चढ़ गया। एक ड्राम खंडा दो। ये ड्राम नीचे गिर दो। बाकी है एक ड्राम न खंडा दो। कहाँ है? ये कश्मीरी गेट की तरफ जब जाते हैं ISBT की तरफ है तो गीता कॉलोनी का रास्ता लेफ्ट पड़ता है। इसमें पूछ रहे थी। 100 नंबर पे फोन कर दिया है। प्लीज यहाँ सभी ज्यादा से ज्यादा संख्या में आ जाए। बड़ी मुश्किल से पकड़े गए यारो। कुछ होना है तो चेक करा लो। अगर हम दंड के आप बहुत कुछ होना है। मुझे पता है। रुक जाओ। ओके मैं फिनिश कर रहा हूँ। तुम्हारा दिल करे तो सभी तक पहुंचा देना, वरना रहने देना।